नो नो दोस्तों, ये देखो यहाँ पे तो सब गाड़ियों पे और ट्रकों पे कीचड़ लगा हुआ है, कीचड़ लगा हुआ है। ये देखो दोस्तों, ये तो ट्रैक्टर है, इसके ऊपर इतना कीचड़। ये देखो, ये देखो नो दोस्तों, ये तो ऑटो है, ऑटो के ऊपर तो कभी भी कीचड़ नहीं रहता है। ये देखो दोस्तों, ट्रक भी है। ये देखो देखो दोस्तों, जैसे भी एंड हाथी वाला देखो, सबको मुझे लग रहा है धुलाना पड़ेगा, इसलिए मेरे पास ये वॉशिंग सेंटर भी है। इसके ऊपर से हमें इनको सबको दौड़ा के निलाना पड़ेगा, फटाफट से एक एक करके धुला दें। ये देखो दोस्तों, फटाफट से, ये देखो दोस्तों, ये देखो दोस्तों, इसके अंदर चला गया। ये तो एकदम रेडी होने वाला है, इसको धुलाना पड़ेगा। ये देखो दोस्तों, ये धुप रहा है एकदम। ये देखो दोस्तों, ये देखो दोस्तों, एकदम खतरनाक वाला वॉशिंग हो रहा है इसका। तो वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। ये देखो दोस्तों, यहाँ पर रखते हैं इसको। ये देखो दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है। ये देखो दोस्तों, फटाफट से इसको भी ऑटो को लगाना पड़ेगा हमको। और ये पानी के अंदर गया और इसको धोना पड़ेगा फटाफट से, और धो के वापस रखना पड़ेगा। इसके अंदर इतना सारा मिट्टी है कि मीट उतर ही नहीं रहा है। ये देखो दोस्तों, ये देखो दोस्तों, दो एक ट्रैक्टर और एक ऑटो तो हमारे पास आ गए हैं। आगे देखते हैं। ये देखो देखो दोस्तों, ये तो जैसे भी है, इस जैसे कि को भी धोना पड़ेगा, इसलिए यहाँ पे रखते हैं इसको और दौड़ाते हैं फटाफट से। ये देखो दोस्तों, ये देखो दोस्तों, फटाफट से दौड़ाना पड़ेगा। ये तो बहुत ही खतरनाक लग रही है जैसे भी, और इसको भी इधर रखते हैं फटाफट से। ये देखो दोस्तों, ये हमारे पास 3 हो गई है। फटाफट से वीडियो को कर दो लाइक। नो दोस्तों, यहाँ पे देखो, ये तो एरोप्लेन है। एरोप्लेन यहाँ पे कहाँ से आई, इसको भी धोना पड़ेगा फटाफट से। ये देखो दोस्तों, ये गई सीधा पानी के अंदर, इसको भी धोना पड़ेगा। वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब फटाफट से। ओ नो दोस्तों, ये तो बहुत ही शानदार, इसके अंदर 3 टायर भी है और एक सीटें भी बहुत सारी है, इसको भी इधर रखना पड़ेगा। ये देखो, 1 2 3 4 हो गई हमारे पास। ये रेसिंग कार भी धोनी पड़ेगी दोस्तों। ये रेसिंग कार को यहाँ पे रखते हैं। ये देखो दोस्तों, इतनी फास्ट चली गई है तो इसको धोना भी बहुत आसान है। ये देखो दोस्तों, फटाफट से डूब भी गई है ये। इसके 4 व्हील दोनों ही खतरनाक लग रहे हैं दोस्तों। ये इसको तो यहीं पे रखना पड़ेगा। ओ नो दोस्तों, ये तो बहुत भारी है, इसको सबसे लास्ट में लेंगे। ये देखो दोस्तों, ये वाली लेनी पड़ेगी। ये कार तो खतरनाक लग रही है, ये तो आगे नहीं जा रही, जाम हो गई है। ये दोस्तों, ये अब की बार गई। फटाफट से इसको भी धो देते हैं। वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब फटाफट से। ये डूब गई हमारी गाड़ी, इसको भी इधर रखना पड़ेगा। ये देखो दोस्तों, ये एलिफेंट वाले को भी धोना पड़ेगा, इसको भी। ओ नो दोस्तों, इसको एक और को लिया था साथ में ही। ये हमारे पास जैसे भी है तो बहुत ज़्यादा गंदी लग रही है मेरे को, इसको भी धोना पड़ेगा। ये देखो दोस्तों, इसको भी धोना पड़ेगा हमको फटाफट से। वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। ये भी दोस्तों, ये देखो, ये भी डूब गई है हमारे पास, और ये वाला एलिफेंट भी डूब गया है। ये देखो दोस्तों, एलिफेंट भी डूब गया। ये लास्ट में ट्रक रही है, ये तो बहुत ही गंदी है दोस्तों, ये तो बहुत ही ज़्यादा गंदी है दोस्तों। इसको तो डायरेक्ट पानी में डालना पड़ेगा। ये देखो दोस्तों, इतनी सारी मिट्टी लेके आई ये साथ में, इसको तो हटाना पड़ेगा फटाफट से। ये तो धोना पड़ेगा, बहुत ही कठिनाई है ये तो, इसलिए वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। देखो दोस्तों, फटाफट से इसको भी करना पड़ेगा सही से साफ। अभी भी मिट्टी है देखो दोस्तों इसके अंदर। तो वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही वीडियो लाते रहेंगे। देखो दोस्तों, इतने सारे गाड़ी वॉशिंग हो गई और ये अब सारी की सारी आपके घर पे आ जाएगी।